वेलकम टू माय चैनल नेम फोरम्स। मंगलवार ग्रह मेष राशि का स्वामी माना जाता है। मेष राशि का आराध्य देव भगवान श्री गणेश को माना जाता है। आचमन नाम के लड़के सर्दी का मौसम खत्म होने के बाद जन्म लेते हैं। आचमन नाम के लड़कों में सिर दर्द, बुखार, पायरिया, चोट लगने की संभावनाएं, गुस्सैल प्रवृत्ति आदि देखने को मिलती है। इस राशि के आचमन नाम के लड़कों में पिट्यूटरी ग्लैंड की कार्यप्रणाली में गड़बड़ी, जबड़े और दिमाग से जुड़ी समस्याओं जैसे याददाश्त में कमी या भूलने की बीमारी होने की संभावना अधिक होती है। आचमन नाम के लड़के अक्सर खाने पीने में अनियमितता बरतते हैं और पाचन तंत्र के गड़बड़ी का शिकार हो जाते हैं। आचमन नाम के लड़कों में काम करने का जुनून होता है और ये किसी भी चीज की पहल करने से कतराते नहीं।